ज़्यादा गर्मी की वजह से टुनी चिड़िया अपने घर में फ्रिज ले आती है। यह देख के दूसरी तरफ चुड़ैल सोचती है क्यों ना मैं भी एक फ्रिज ले आती हूँ टुनी चिड़िया की जैसे। इतना सोच के चुड़ैल भी चली जाती है फ्रिज लाने के लिए। तभी वो टुनी के घर के पास से जा रही थी। तभी वो मनी मन सोचती है कि मेरे पास तो इतना पैसा नहीं है, मैं कैसे फ्रिज ला सकती हूँ। मैं एक काम करती हूँ, टुनटुन चिड़िया की फ्रिज चुरा लेती हूँ। इतना बोलकर चुड़ैल टुनटुन चिड़िया के घर के अंदर चली जाती है और फ्रिज लेके बाहर चली आती है। तभी वहाँ पे टुनटुन चिड़िया आ जाती है। तभी चुड़ैल बोलती है, सुन चिड़िया, तेरी फ्रिज को मैं ले जा रही हूँ। मैं तब तक तेरी फ्रिज नहीं दूंगी जब तक तेरे दोस्त लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे और कमेंट में बोलेंगे कि फ्रिज दे दो।